तुम आज भी अच्छी लगती हो मुझे, पर अब मैं नहीं करना चाहता कोशिश तुम्हें पाने की। मैंने वो सब किया तुम्हारे लिए जो शायद मुझे नहीं करना चाहिए था। तुम मेरे एफर्ट्स कभी डिजर्व करती ही नहीं थी, ये मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था। कभी कभी याद आएगी तुम्हें, इंसान के बदल जाने से बिताए पल थोड़ी ना बदलते हैं। और अब मेरी तरफ से पहल नहीं होगी। चलो दोनों अपने अपने रास्ते चलते हैं। अब तुम चाहिए ही नहीं हो मुझे, मैं नहीं खो सकता खुद को तुम्हारे लिए। तुम जरूरत पड़ने पर याद कर लेती हो ना, अब प्लीज तब भी याद मत करना मुझे। एक बात देर से समझ में आई कि क्या करना है और क्या नहीं करना चाहिए। प्यार करो ठीक है, पर साथ ही तुम्हारी इज्जत भी है, ये नहीं भूलना चाहिए। क्योंकि जहाँ इज्जत नहीं वहां से कुछ